हम आए हैं हमारे भाई रवि कुमार के पास। इनका अपना फार्म है। ये इस डॉग का नाम क्या है भाई? कल्चर पॉइंट। और इसका पपी मिल पाएगा कि नहीं? इसका पपी अरेंज हो जाएगा। कितना का? लेकिन इसका मेल आता है 7,000 और इसकी फीमेल आती है 6,000। तो गाइस आप जानते हैं कि इसका पपी अवेलेबल है इनके पास। लेना हो तो कोई भी ले सकता है। और यह पपी देखिए आपका यह कितना क्यूट है। देख सकते हैं इसको आप, देखिए देख सकते हैं। कितना अच्छा पपी है।